हेलो दोस्तों, जो कायरोप्रैक्टिक में जो गन काम में आती है वो गन हमारे पास मिलेगी। बॉडी को बैलेंसिंग करने के लिए जो गन काम में आती है वो हमारे पास मिलेगी। और एक्यूप्रेशर, पंचर, सुजोग, वास्तु, हेल्थ रिलेटेड और भी कोई प्रोडक्ट की डिमांड हो, फिजियोथेरेपी, तो हमसे कांटेक्ट करें। ऑल इंडिया में हमारा सप्लाई है होलसेल रेट में। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। यदि कोई भी प्रोडक्ट की ऑल इंडिया में कहीं भी डिमांड हो तो कॉल मी दोस्तों। थैंक यू सो मच।